बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेबे आहरी 5 दिन घड़घड़ी सहित भीषण वर्षा एने सतर्क सूचना तेबे 22 जाए कालबैशाखी प्रभाव में वर्षा संभावना जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर এই चैनल रे नुआ ही वीडियो देखुछोंते पूर्वरु केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांदो तेबे पूर्व भारत ऊपर होइतबा उप उष्म कटिबंधीय जहाँकि सब ट्रॉपिकल पश्चिमी जेट स्ट्रीम प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में हल्का मध्यम धरणर वर्षा अनुभूत होउछे। राज्यर आसंता 5 दिन धरी घड़घड़ी और वर्षा पवन सहित कुआपथर वर्षा हेबार संभावना रही सेपरी 7 दिन पर्यंत कां भा स्थान में वर्षा अनुभूत हो बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशिका डॉक्टर मनोरमा महांती सूचना दैछन्ते। गतकाली राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा होउछि विशेषकर मयूरभंज जिलार विभिन्न स्थान में वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी और कुआपथर वर्षा होता देखा मिली। अनुगुल जिलार केतेक स्थान में वर्षा सहित कुआपथर वर्षा होउछि। विभाग पक्षर मिलिथिबा तथ्य अनुसार मयूरभंज जिलार मरुडारे सर्वाधिक 55 मिलीमीटर वर्षा होता रेकर्ड कर मयूरभंजर बेतनटी 50 मिलीमीटर, जीबी नगर में 44 मिलीमीटर, बाली मुंडली रे 40.8 मिलीमीटर, जसीपुर रे 37.5 मिलीमीटर वर्षा होता देखा मिली। तेज सतर्क करुच्ची पाणीपाग विभाग आहरी 5 दिन घड़घड़ी सहित भीषण वर्षा कालबैशाखी प्रभाव में वर्षा संभावना 5 जिला को सतर्कता सूचना जारी। राज्यर किछि दिन हेब जारी रही खरा और गरम रे ब्रेक लगी कमिब दिन तापमात्रा तातिर मिल आश्वस्ति। पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान अनुसार आसंता 20 तारिख जाए राज्यर विभिन्न स्थान में कालबैशाखी प्रभाव में वर्षा हो पारे। तेज आज कोरापुट मालकानगिरी मयूरभंज केन्दुझर और बालेश्वर किसी स्थान में घड़घड़ी सहित कुआपथर वर्षा आशंका रही है। आज कालबैशाखी को नहीं 5 जिला को येलो वार्निंग जारी होती से सब जिलागुड़िक हूँ मयूरभंज, केन्दुझर, रायगड़ा, कलाहांडी और अनुगुल। पुरी और जगतसिंहपुर जिले में आगामी किछि घंटा मध्य बिजुली घड़घड़ी सहित झड़ वर्षा होकर संभव रही है। यह सब जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि विभाग। तेणु साधारण लोकों को निरापद स्थान रहिबाको परामर्श देछि विभाग। 30 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहीपारे बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। तेज 22 तारिख जाए राज्यर किछि स्थान में मध्यमरू भीषण वर्षा होगा नहीं संभावना रही है। लगातार किछि दिन धरी तातिर ताऊ एवं कमी जहाँकि रविवार ठारू पागरे परिवर्तन होइछे। झड़ वर्षा जोगो तापमात्रा 3 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत ह्रास पाई। 18 तारिख में उत्तर ओडिशा और दक्षिण ओडिशार किछि स्थान में झड़ वर्षा हो पारे। 19 तारिख में उत्तर ओडिशार अल्प किछि स्थान में वर्षा हो पारे। 20 तारिख में उत्तर और दक्षिण ओडिशार विभिन्न स्थान में कालबैशाखी प्रभाव वर्षा आशंका रही पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। तेज गतकाली जगतसिंहपुर और पारादीप में सामान्य वर्षा होता देखा मिली।